कि बालों ने कहा इशारे में, अब बाल भाव न धरो राजन। बालों ने कहा इशारे में, अब बाल भाव न धरो राजन। हे बाल बाल के साथ काल, बालन को ख्याल करो राजन। जब सर के बाल सफ़ेद हो गए, सोचा कि अब हमें चलना चाहिए, भगवान का भजन करना चाहिए। अपने पुत्र शांतन के मुकुट बांध देते हैं और कहते, बेटा मैं तो जा रहा हूँ, अब तुम इस शासन को चलाओ। लेकिन राजाओं के अंदर मेरे लाल 14 दोष हुआ करते हैं, उन दोषों में तुम मत फंस जाना। कौन से? बोले ही बेटा कि राजा ये सोचा करते हैं कि जग में मेरा ऊंचा नाम नहीं। राजा ये सोचा करते हैं कि जग में मेरा ऊंचा नाम नहीं। मेरी बातों का पुत्र यही मत फंसना तुम इन बातों में। अपने पुत्र को शासन देने के बाद में महाराज प्रतीक चले जाते हैं। और इधर शांतन जब राजा बन गए तो एक दिन खेलन चले शिकार रे जंगल में पहुँचे जाई। शांतन घोड़ा पे सवार होकर के अरे खेलन चले शिकार रे जंगल में पहुँचे जाई। आगे बढ़ के जंगल में एक बातक भ्रात निहारी। शांतन घोड़ा पे सवार होकर के जंगल में पहुँचे। आगे बढ़ के चले भूपन नायक करी अबारी। देखी बगिया के बीच में सुंदर नारी, देखी बगिया के बीच में सुंदर नारी। आगे बढ़ के जब चले तो एक जगह घोड़ा को रोक देते हैं, शिकार तो नहीं मिली। लेकिन आगे शांतन ने क्या देखा कि फुलवारी के बीच में एक बहुत सुंदर लड़की बैठी है, जिसका चेहरा चंद्रमा के समान दमक रहा है। क्या देखा शांतन ने कि एक देखी सुंदर नारी है, दीनी तन की याद भुलाई है। एक जहाँ फूलन की रे फूलबारी है, शोभा दे रही राज दुलारी है शोभा। राजा ने जब निहारी है, दीनी तन की खबरी भुलाई है राम। महाराज शांतन ने देखा कि एक बाग के बीच में बहुत सुंदर लड़की बैठी है। वो लड़की, अरे लड़की क्या थी कि जहाँ फूलन की रे फूलबारी है, शोभा दे रही राज दुलारी है शोभा। राजा ने बजवई निहारी है, दैया तन की याद भुलानी है रा। देखा कि बाग के बीच में बहुत सुंदर लड़की बैठी है, लेकिन पास जाने की कोई हिम्मत न पड़ी। हाथों से धनुष बाण छूट गया, जमीन पे गिर गया। एक कवि कहता है कि महाराज को ध्यान ही नहीं रहा उसके सुंदरी को देख करके कि हम खड़े कहाँ हैं। अब कोई हिम्मत तो नहीं पड़ी। गंगा जी समझ गईं महाराज शांतन के मन की बात को और कहने लगी, तुम दूर क्यों खड़े हो, मेरे पास आओ। अरे मैंने क्या कहा, तुम दूर क्यों खड़े हो? कि वो समझ गई अपने मन में और झटली ने पास बुलाई है। वो समझ गई अपने मन में
वो समझ गई अपने मन में जी, वो समझ गई अपने मन में, झटुली ने पास बुलाई और बोली क्या चिंता दिल में लगी भई, क्या चिंता दिल में लगी भई, मुझसे सत्य कहो समझाई है। पास में बुला लिया और कहने लगी आओ मेरे पास, क्या बात है तुम उदास क्यों खड़े हो। शांतन कहने लगी मैं तुम्हारे साथ में विवाह करना चाहता हूँ, क्या तुम मेरे साथ में विवाह करोगी। बोली विवाह तो हम तुम्हारे साथ में करेंगे, लेकिन हमारी एक शर्त है। बोले कौन सी शर्त है, शर्त अपनी बताओ। बोली हमारी शर्त ये है कि हम जिस पुत्र को जन्म देंगे उसे हम गंगा जी में बहा देंगे और तुम बीच में टोकोगे नहीं। बोले ठीक है। महाराज शांतनु कहने लगे कि चलियो संग हमारे तुम घर में, और तुम बिना नाई जी पाऊंगो दैया, चलियो संग हमारे अब दैया, चलियो संग हमारे अब। बोले अरे चलियो संग हमारे तुम घर में, मैं तुम संग ब्याह रचाऊंगो दैया, तुम बिना नाई रह पाऊंगो दैया, तुम बिना नाई रह पाऊंगो। महाराज शांतन उसके साथ में गंधर्व विवाह करते हैं, जिसे आजकल कहते हैं लव मैरिज, प्यार में शादी। अति संक्षेप में ये कथा हम आप तक पहुंचा रहे हैं, क्योंकि समय तो हमारे पास में नहीं रहता है, न तो एतवार की छुट्टी न त्यौहार की छुट्टी, सारी ज़िंदगी निकल गई चिल्लाते चिल्लाते। खैर आओ देखते हैं। पहला पुत्र हुआ तो गंगा जी ने ले जाकर के उसे गंगा में बहा दिया। एक एक करके पुत्र बाई दए हैं छे, अंतिम पुत्र को देख के रुकी नहीं पाए भूप। 7 पुत्र जब बहा दिए, 8वें पुत्र जब को गंगा जी बहाने के लिए चली तो शांतन पे ही रुका गया और टोक दिया। कहा कि तुम कैसी माँ हो जो अपने पुत्रों को पानी में बहा दे रही हो। उसी दिन गंगा कहने लगी शर्त हमारी तुम भूल गए, अब हम नैया पर रही हैं। अरे शर्त हमारी भूल गए तुम, हम नैया पर रही हैं। छोड़ के शांतन को अब गंगा गई तब ही वो सिधारी। तब टोक दिया तो गंगा जी छोड़ करके चले जाती हैं। वही 8वां पुत्र शांतन को देके चली गई थी, जिसका नाम देवव्रत रखा गया। भीष्म का नाम पहले भीष्म नहीं था, देवव्रत था। तो क्षमा करें अगर इस कहानी में कोई गलती हो। खैर जल्दी में हमने कहानी आप तक पहुंचाई है, अगर इसमें कोई गलती हो तो माफ़ करें। 2 बार भगवान नाम, उसके बाद में हम अपनी वाणी को विराम करते हैं कि गोविंद तुम्हारी जय हो बे, गोपाल तुम्हारी जय हो बे, यशोदा के लला तेरी जय हो बे, गोपाल तुम्हारी जय हो बे। हमारा पता विनय यादव, जिला हरदोई, ग्राम सरदार नगर। अरे गोविंद तुम्हारी जय होवे, घनश्याम तुम्हारी जय होवे।